रगड़ भी टाइम लगेगा यार खुलवा यार दोनों मतलब भैया बना देगा भैया बना बेटा का चले बेटे एक प्लेट दो प्लेट एक प्लेट लगानी दो प्लेट काले पत्थर है काले पत्थर लाल था ना तो चटनी हुई है लाल था काले पत्थर बटा ही नाटा हो गए चलो साइड कर